क्या आपको जॉइंट में पेन होता है, स्पेशली जब आप कुछ हार्ड च्यू कर रहे हो या बड़ा मुंह खोल रहे हैं तो यहाँ पे कोई क्लिक वाली साउंड सुनाई देती है? The headaches which are transferred to your neck or the back of the head. वीडियो आपके लिए है। ये मतलब टेम्पोरोमैंडिबुलर जॉइंट माने हमारा जॉ जॉइंट। अगर इसमें ये सब सिम्टम्स आ रहे हैं तो उसका मतलब है कि हमारा जॉ जॉइंट प्रॉपरली काम नहीं कर रहा। इसके कारण स्ट्रेस, ज्यादा च्यूइंग करना या क्लेंचिंग करना या दांतों का टेढ़ा मेढ़ा होना और ठीक से ना मिलना हो सकता। अब करना क्या है? सबसे पहले सॉफ्ट टाइट पे चले जाना है। हमें बाहर से हॉट कंप्रेशंस करने हैं दोनों जॉइंट्स के सामने। तीसरा, हम च्यूइंग जैसे कि च्यूइंगम चबाना ये कम कर देना है। नेक्स्ट टाइम जॉ क्लिक करे उसे इग्नोर मत करो। ये कान की नहीं जॉ जॉइंट की प्रॉब्लम है और डेंटिस्ट को जाके जरूर दिखाओ।